और चला ले तू फोन। कल ही बोला था मैंने इसको डॉक्टर के पास चला जा। अदरक काली मिर्च का रस दे दूं शहद मिला के। मैंने पहले ही बोला था कुत्ता खांसी हो गई है इसको, हमारे सबके करेगा ये कुत्ता खांसी। क्या दोनों कुत्ता बिल्ली खांसी लगा रखा है यार। यहाँ तो आधे परेशान, हमको जानवर है, हमको कुत्ता बिल्ली खांसी। बलगम पीला आ रहा है, काला आ रहा है, फिर मामा को फोन लगा दूं, दवाई दे देगा वो। अरे क्या काला पीला बलगम लगा रखा है यार, टीबी थोड़ी हुई है मेरे को। तुम सब छोड़ो, तो रमी लिया यार। अभी ला रहा हूँ।